हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल। एंड आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ JBL Flip 4। अगर आप म्यूज़िक के शौकीन हैं और आपको म्यूज़िक बहुत पसंद है तो ये वीडियो आपके लिए है। और ये जो मैं आज स्पीकर लेकर आया हूँ आपके लिए, ये JBL का Flip 4 ब्लूटूथ पोर्टेबल स्पीकर है। इसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिलेंगे वो मैं आपसे शेयर करूँगा। आपको इसका जो प्राइस है वो कितना पड़ेगा आपको। तो चलिए बात करते हैं इस Flip 4 के बारे में, जो कि JBL का Flip 4 ब्लूटूथ स्पीकर है। इसमें आपको पहली बात तो आपको 6 कलर्स मिलेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं कि रेड कलर में है, बट आपको 6 कलर मिलते हैं JBL जो आपको देता है, जो कि मैं आपको दिखा दूंगा इस वीडियो में कौन कौन सा कलर है आपको, जैसे ब्लैक, वाइट, रेड, ब्लू। ठीक है, तो इसमें क्या क्या मिलता है। जिसका जो बैटरी जिसमें है वो 3000 mAh की है, जो कि 12 घंटे चलती है दिन में। और इसमें और जैसे कि पता ही आपको कि ये वाटर रेजिस्टेंट है। आप इसको दो तरह के वाटर रेजिस्टेंट होते हैं, एक होता है स्प्लैश होता है और होता है वाटर। ये कंप्लीट वाटर प्रूफ है, और आप इसको स्विमिंग पूल में ले जाएंगे या किसी भी पानी में आप इसको चलाएंगे तो ये ईज़िली चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, क्योंकि ये वाटर प्रूफ हो चुका है पहले से ही। आप चाहो तो चेक कर सकते हैं गूगल पे या यूट्यूब पे, आपको ईज़िली इसका जो डेमो मिल जाएगा। और अगर हम बात करें जो ये वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर है, इसमें चाहो तो आप 2 अपने स्मार्टफोन आप कनेक्ट कर सकते हैं अपने इस वायरलेस Flip 4 में। और इसकी बैटरी 3000 mAh की है। इसका जो वेट है वो 800 ग्राम है। और इसमें एक चीज़ मेन चीज़ है, इसमें है JBL Connect प्लस। इसे देख रहे हैं, इसमें JBL Connect प्लस में क्या ऑप्शन है। ये एक JBL की बात मतलब टेक्नोलॉजी है। इसमें आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ती है अपने JBL Flip 4 के लिए। इसमें क्या है, आप चाहो तो 100 स्पीकर्स यू कैन कनेक्ट बाय दिस ऐप JBL Connect प्लस के द्वारा। और आप चाहते हैं 100 स्पीकर्स आप अपने इस JBL Flip 4 से कनेक्ट कर सकते हैं ईज़िली। और जो भी आप अपने Flip 4 में चलाएंगे तो वो सब 100 स्पीकर पे चलेंगे। तो काफ़ी अच्छा एक टेक्नोलॉजी है जो JBL की से दी गई है। और ये जो मॉडल नंबर है ये Flip 4 है। अगर आप सर्च करते हैं गूगल पे, यूट्यूब पे, तो आपको JBL Flip 4 नाम से मिल जाएगा। और कलर आप चाहो तो उस पर लिख सकते हैं। अगर आपको चाहिए रेड तो आप लिख दीजिए JBL Flip 4 रेड, और ब्लू जो भी आपको कलर चाहिए आपको मिल जाएगा। और ये मॉडल ईयर था, ये 2017 में आया था। और काफ़ी अच्छा स्पीकर है। इसका प्राइस जो था पहले 2017 में वो अराउंड 10,500 था, बट जो प्राइस मिल रहा है ये 8,500 का है। अगर आप बाय शॉप जाते हैं तो भी आपको प्राइस इतना मिलेगा। मैं अभी JBL के शोरूम में हूँ, वहाँ भी आपको प्राइस 8,500 मिलेगा। बट अगर आप अमेज़न में जाते हैं वहाँ भी आपको प्राइस सेम मिलेगा। तो मैं इसका लिंक आपको ड्रॉप कर दूँगा यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन पे, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा है। आपको जब आप इसको लेंगे तो आपको क्या क्या आपको जो बॉक्स में आपको मिलेगा, आपको एक स्पीकर मिलेगा JBL का। उसमें आपको USB केबल मिलेगी, एक सेफ्टी शीट रहेगी, और आपको एक गाइड मिलेगी। उसमें जो है वारंटी कार्ड मिलेगा आपको 1 ईयर का। सो काफ़ी अच्छा स्पीकर है, जैसे कि देख पा रहे हैं। बहुत ही इसकी बहुत इसके अच्छे रिव्यूज़ हमने देखे हैं, काफ़ी सुने भी इसके बारे में। और म्यूज़िक के लिए काफ़ी अच्छा स्पीकर है। आप चाहो तो अपने गाड़ी में अपने ऑक्स से चाहो तो कनेक्ट कर सकते हैं इसको अपने गाड़ी में। और इसका जो म्यूज़िक की जो साउंड है काफ़ी अच्छी साउंड है, बहुत क्लियर साउंड है। सो आपको बाई करना तो काफ़ी अच्छा स्पीकर है ये। प्राइस भी इसका कम हो चुका है पहले से। अगर आप चेक करते हैं अमेज़न पे तो उसका आपको प्राइस दीजिएगा, पहले जो प्राइस था क्या था और प्राइस जो है वो कितना है। सो काफ़ी अच्छा स्पीकर है ये। तो ये आज की वीडियो में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, एंड प्लीज़ सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोज़। So guys, thank you very much for your time. Have a great day.